ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه صدق الله العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وصحبه وبارك وسلم حمد وصلاه کے بعد آج رمضان المبارک کی 27ویں رات ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سمیت بہت سارے بزرگ یہ فرماتے ہیں کہ یہی لیلۃ القدر کی رات ہوتی ہے اگرچہ وہ اس بات کو طے نہیں کرتے لیکن فرماتے ہیں یہی اکثر ہم نے اسی مقام پر لیلۃ القدر کو پایا ہے نبی رحمت علیہ الصلاۃ والسلام نے صحابہ کرام علیہم رضوان کے سامنے گزشتہ امتوں کے احوال ذکر فرمائے کہ ایک ایک ہزار سال ان کی عمریں ہوتی تھیں، 1500-1500 سال تک وہ زندہ رہتے تھے، تو صحابہ کے دلوں میں تجسس پیدا ہوا کہ اگر عمر 1000 سال ہوگی تو نماز بھی تو 1000 سال ہی پڑھیں گے نا، اگر عمر 1500 سال ہوگی تو روزے، عبادتیں، یہ سارے کام بھی تو بڑے زیادہ کرتے ہوں گے۔ تو یہ شوق جب پیدا ہوا تو اللہ کریم نے فرمایا کہ محبوب، میں ایک رات دیتا ہوں، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، جو رات ایک ہوگی پر 1000 مہینے سے بہتر ہوگی، 1000 مہینے سے۔ یہ رات اگر کسی کو میسر آ جاتی ہے اور پھر وہ صدق دل کے ساتھ، یعنی توجہ کے ساتھ، انہماک کے ساتھ، احتساب کی نیت سے، گناہوں کی معافی کی نیت سے اگر وہ اس رات کا قیام کرتا ہے، عبادت کرتا ہے، ذکر کرتا ہے، دعا کرتا ہے، تو محبوب کریم علیہ السلام نے وعدہ فرمایا ہے کہ اللہ اس کے پچھلے سارے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ دین، شریعت، قرآن، اسلام، یہ بحث کرنے نہیں آیا دنیا میں۔ علماء جو بحث کرتے ہیں وہ توضیحات کے لیے، تشریحات کے لیے، تفاسیر کے لیے، وہ ان کا مقام ہے، لیکن ہم جو عوام بحث کرتے ہیں تو سمجھ لیں کہ دین بحث کرنے کے لیے نہیں آیا، دین تو عمل کرنے کے لیے آیا، اس پر عمل کیا جائے گا، عمل کی کوشش کی جائے گی۔ اور قرآن مجید نے کہا من عمل صالحا من ذکر او انثى، جو کوئی بھی اچھے عمل کرے چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، وہ مؤمن، شرط یہ ہے کہ وہ مومن ہو، فلنحیینہ حیاۃ طیبہ، فرمایا ضرور ہم اسے پاکیزہ زندگی عطا فرما دیں گے۔ جو عمل والے لوگ ہوتے ہیں انہیں اللہ کون سی زندگی دیتا ہے؟ حیات طیبہ، پاکیزہ زندگی، اللہ پاک، صاف ستھری، غلاظتوں سے پاک زندگی دیتا ہے جو بندہ عمل کرتا ہے۔ توبہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ میں پچھلے گناہ پہ شرمندہ ہوں اور آئندہ نہ کرنے کا پکا وعدہ کرتا ہوں۔ انسان ہے، وعدے کے باوجود بھی کہیں غلطی کر لیتا ہے تو اللہ معاف کرنے والا ہے، لیکن وہ ساری رات روتا رہا، ہر مسجد سے چیخنے کی آواز آئی، اس نے ساری رات مسجد میں رو کے گزاری، لیکن جھوٹ چھوڑنے کا اس کا ارادہ ہی کوئی نہیں۔ وہ تو کہہ رہا ہے 3 دن کا رمضان رہ گیا ہے، پھر میں نے دیکھ نہیں لینا تمہیں، فساد چھوڑنے کا اس کا پروگرام ہی کوئی نہیں۔ وہ تو میاں طے شدہ بات ہے کہ سویرے وہ دکان پہ جائے گا اور صبح جو بیسن بیچے گا نا سموسے اور پکوڑے کے لیے، اس میں بھی ملاوٹ کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ تو یہ ساری رات توبہ توبہ کہنے کا کیا مطلب ہوا؟ کھل کے ساری رات اس نے توبہ توبہ کی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں امام ابن جوزی نے لکھا ہے کہ رات کو نا گھر کے اندر بیٹھے بیٹھے اچانک رو پڑے حضرت عمر، 62 سال عمر ہے، خلافت کے آخری ایام چل رہے ہیں، تو رو پڑے ایسے ہی گھر میں بلا وجہ۔ آپ کی اہلیہ نے، زوجہ نے بیٹے کو اٹھایا، فرمایا پتا کرو تمہارے باپ کو کیا مسئلہ ہے، کہیں کوئی تکلیف تو نہیں، درد تو نہیں، صاحبزادے آئے؟ ابا جی کیا بات ہے؟ فرمایا اماں کو بلاؤ۔ سب لوگ جمع ہو گئے تو جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ بیٹھو میرے ارد گرد۔ سب بیٹھ گئے تو فرمانے لگے آج جب میں مسجد سے نکلا تھا تو میرے نبی پاک کے سچے صحابہ، سچے رسول کے سچے صحابہ، حضور کے سچے غلام یہ کہہ رہے تھے کہ عمر بڑا ہی اچھا ہے،
अदल वाला है, इंसाफ वाला है। तो अब्बा जी इसमें रोने वाली क्या बात है? तो फरमाने लगे, डर ये लगता है कि बाहर तो मैं अच्छा था, कहीं घर में तो नहीं कोताहियां करता रहा। मेरी बात पे तवज्जो करना, कहीं घर में आप बातें सुन लें तो शायद जितनी मैं करता हूं दूसरा कारी कोई ना सके, लेकिन जब अमल के रास्ते पे हम निकलते हैं तो वो मसदूद है, वो बंद है। अमल किसने करना है? आप कोई आयत पढ़े तो यहां गलती निकालने वाले 20 लोग मिल जाएंगे, 20 लोग, लेकिन उस आयत पे अमल करने वाले कितने मिलेंगे? तो हजरत उमर फारूक रो रहे थे, कहने लगे कहीं तुम्हारे हुकूक तो नहीं पामाल करता रहा? तो आपकी अहलिया ने जब सुना तो वो कहने लगी, उमर मुझे तो बड़ा पुराना शिकवा है, आपका जाहो जलाल इतना था मैं बात नहीं कर सकी। उमर तुमने सारा दिन मस्जिद में गुजार दिया और सारी रात निकाब ओढ़ के मदीने की गलियों में गुजार दी, मैं तो जिंदगी की खुशी देख ही नहीं सकी। चाह तो मेरे अंदर भी थे ना कि मेरा शौहर कुछ घड़ियां बैठता कहीं मुझे लेके जाता, तो मैं तो कुछ नहीं देखा, मुझे बड़ा शिकवा है। तो हज़रत उमर कहने लगे चल अल्लाह की रिजा के लिए माफ कर दे। भाई माफी बीवी से नहीं मांगी जा रही, माफी अपनी गलती की मांगी जा रही, ये समझ ले। बीवी के लिए तो खामद का बहुत बड़ा मकाम है ना, लेकिन यह गलती किस बात की है? अपनी कमजोरी पर गलती का इतराफ करके माजरत का सवाल किया जा रहा है। तो हजरत उमर कहने लगे माफ कर दे। तो अहलिया कहने लगी मैं नहीं माफ करती, मेरी शर्त पूरी करें। फरमाया वो क्या? फरमाने लगी कयामत में जब अल्लाह आपके लिए जन्नत का हुक्म देगा तो आप मेरी सिफारिश करेंगे अल्लाह की बारगाह में? सिफारिश करेंगे कि या अल्लाह मुझे कपड़े धो के देती थी, मेरी इज्जत की हिफाजत करती थी, मेरे बिस्तर को पाक रखती थी, कहेंगे? तो हज़रत उमर फरमाने लगे तेरे साथ वादा रहा, रब ने अगर उमर को अपने फजल अपने करम और अपने महबूब के सदके जन्नत दी तो उमर तेरे बगैर जन्नत में नहीं जाएगा। अमल का रास्ता, अमल का रास्ता। देखे ना, दो दफा उस्ताद बात करता है, दो दफा, और कोई ज्यादा। एक तो है ना कि एमए और जनाब एमएड और एमफिल और फिर पीएचडी किस्म का उस्ताद, एक वो जो मैट्रिक पीटीसी टीचर है ना, वो दो दफा स्टूडेंट को काम कहे तो तीसरी दफा वो नाराज हो जाता है, कहता है मैं दो दफा कहा है। बच्चे को आप दो दफा कहते हैं और अगर तीसरी दफा कहना पड़े तो गुस्सा आता है, नहीं आता? भाई तूने इतनी दफा कहा, तू समझ नहीं रहा बात को। और अगर अल्लाह करीम कुरान मजीद में सैकड़ों दफा कहे नमाज पढ़ो, सैकड़ों दफा, और ये बहाने कर रहा है, ये भी प्रोग्राम बना रहा है, फिर कहता है मैं बेचैन रहता हूं, मैं बेकरार रहता हूं। अमल का रास्ता इसको इख्तियार करें, आप सुकून में रहेंगे। बदअमल आदमी और बेअमल आदमी ये हमेशा परेशान रहते हैं, हमेशा। अमल करें, तौबा करें तो फिर बदल जाएं, फिर तब्दीली आए। और ये कोई मुश्किल काम नहीं, जो बदलने वाले थे वो बदल गए, बड़ा कुछ करते थे पर फिर वो लोग बदल गए। हजरत फुज़ाला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैं बड़ा दिलदादा था औरतों का, और मेरा माहौल यह था कि मैं कत्ल भी कर लेता था माज़ अल्लाह, चोरी भी कर लेता था, और रात मेरी तबीयत थी माज़ अल्लाह नई से नई औरत के पास जाना। कहते हैं अबू जाल ने ऐलान किया कि जो नबी पाक अलैहिस्सलाम का सरे अकदस माज़ अल्लाह काट के लाएगा, नकले कुफर कुफर न बाशर, 100 सुर्ख ऊंट इनाम मिलेगा। तो मैंने इरादा कर लिया कि मैं बहुत सारा इनाम हासिल करूंगा। कुरान मजीद में ना अल्लाह फरमाता है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें अगर मैं रिस्क में कुशादगी दे दूं, ज्यादा पैसे दे दूं, फरमाया बागी हो जाएं वो सरकश हो जाएं। ये बहुत सारे लोगों को जो अल्लाह तबारक व तआला इत्दाल में रखता है तो ये उनके लिए बेहतर है। हर बंदा दौलत के होते हुए नेक हो सकता तो ये अल्लाह अगर रखता है ना इत्दाल में तो शुक्र करे अल्लाह का, वरना तो लोग अय्याशियां करें, पता नहीं क्या कुछ कर गुजरे। तो हजरत फुज़ाला कहते हैं कि मैंने खंजर तैयार किया और मैंने बगल में उसको छुपाया, ऊपर मैंने चादर ओढ़ ली। अब मैं, मुझे पता था जोहर की नमाज के बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवाफ़े काबा के लिए, बैतुल्ला शरीफ के तवाफ के लिए जाते हैं। कहते हैं मैं भी उस तरफ बढ़ा। रस्ते में ना वो खातून जिसके घर मैंने रात आना था, मैंने दरवाजे पर दस्तक दी, मैंने कहा कि तैयार रहना, तैयार रहना, आज मैं बड़े पैसे लेके आऊंगा। उसे मैंने ये कहा और फिर मैं चला गया बैतुल्ला शरीफ का तवाफ करने। कहते हैं अल्लाह के महबूब भी तवाफ कर रहे थे तो मैंने भी तवाफ शुरू कर दिया।
इरादा यह था कि जहां नबी पाक अलैहिस्सलाम मेरे करीब से गुजरेंगे तो मौका पाकर मैं हुजूर के जिस्मे अकदस पर खंजर खोप दूंगा और माजल्ला शहीद कर दूंगा। कहते हैं हुजूर एक दफा भी मेरे पास से गुजरे तो मैं हिम्मत ना कर सका, दूसरी दफा भी पास से गुजरे तो मैं हिम्मत ना कर सका, तीसरी दफा भी गुजरे तो मैं हिम्मत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो तीन दफा गुजरे तो फरमाते हैं कि मुझे मौका ना मिला, इसलिए कि हुजूर फरमाते हैं अल्लाह ने रोब के साथ मेरी मदद फरमाई, दुश्मन पर मेरा रोब तारी हो जाता। फरमाते हैं जब चक्कर पूरे हो गए तो महबूब करीम ना छठे चक्कर पे फरमाने लगे, फुजाला चक्कर एक रह गया है, बेखबर हो जो गुलामों से वो आका क्या है, एक फेरा रह गया। कहते तवाफ मुकम्मल हो गया तो महबूब मेरे करीब आए, फरमाया वो काम करते क्यों नहीं जिसके लिए आए थे। मैंने अर्ज की या रसूलल्लाह कौन सा काम, कैसा काम, अंदर तो चोर था ना, बांझ फकीरों किसे नहीं मारिया, ए होई चोर अंदर दा, अंदर चोर था ना। कहते हुजूर ने मुझे कंधे से पकड़ के हिलाया, फरमाया करते क्यों नहीं। जब हुजूर ने हिलाया तो वो खंजर भी पैरों में गिरा और मैं भी रसूलुल्लाह के पैरों में गिर गया। मैंने कहा हुजूर मुझे कलमा पढ़ा दें। कहते हैं हुजूर ने पहले मेरे दिल पे दस्ते मुबारक फेरा, फिर मेरे नबी ने मुझे कलमा पढ़ा दिया। अब ना मुरीद होने वाला कहता है कि जी आहिस्ता आहिस्ता मैं ठीक हो जाऊंगा। अब वो आहिस्ता आहिस्ता का क्या तर्जुमा, ये बिल्कुल समझ नहीं आती भाई। किसी बंदे से 5 लाख रुपया लेना है तो उससे वो कहता है जी मैं आहिस्ता आहिस्ता दूंगा, 500 रुपया दे दिया करूंगा रोज का, तो कहते मेरी रकम खराब होती है, पूरे दो। और नेकी की बात जब आती है तो कहते हैं हजरत साहब दीन इतना सख्त नहीं है, मैं आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाऊंगा। अब मैं मगरिबी शाब पढ़नी शुरू कर दिया मैंने, अब मैं तस्बीह ले ली है कल मैंने भी, आहिस्ता आहिस्ता मैं ठीक हो जाऊंगा। यानी रकम लेनी हो तो वो आहिस्ता आहिस्ता कबूल नहीं है, लेकिन और मकान की रजिस्ट्री अगर करानी हो तो मालिक मकान कहेंगे आहिस्ता आहिस्ता करा लो। कहते हैं पैसे पूरे दिए, सवेरे चल और बयान दे, ये क्या बात हुई। यहां ये जो हमारा माहौल था ना, कर लेंगे हो जाएगा, यकीन करें लोग कब्रों में चले गए हैं पर मस्जिदों में नहीं आए। हर काम से लोग रिटायर हुए पर गुनाहों से रिटायर नहीं हुए, आखिर तक तबाही उतर गई लेकिन लोग बदलने को तैयार ना हुए। हजरत फुजाला कहते हैं अभी मैंने कलमा पढ़ा, अभी मैं वापस आया, रस्ते में वो बीबी खड़ी थी, कहते मैं वो शख्स था कि औरतें मरती थी मेरे ऊपर और किसी की जरूरत थी कि वो आए बाएं शाएं करे, लेकिन फरमाते हैं मैं बीबी के पास से गुजर गया। पहले तो उसका ख्याल था रुकेगा, लेकिन जब मैं रुका ना तो दरवाजे पे आई, और जब मैं गुजर गया तो उसने आवाज दी, लेकिन मैंने सुनी अनसुनी कर दी, जब आगे बढ़ा तो मेरे पीछे दौड़ी। फरमाते मुझे पकड़ के कहने लगी फुजाला तुझे क्या हुआ, तू वही नहीं जो यहां से गया था। आप फरमाते मैं कभी नहीं रोया था, मैं कभी नहीं रोया था, और जब कहा ना तू वही नहीं, कहते मैंने सर उठाया तो मेरी आंखों में आंसू थे, मैंने कहा मैं जो गया था वो नहीं हूं, अब तो मैं मोहम्मद अरबी का गुलाम बन गया, अब मैं वो नहीं हूं। अब नहीं हो सकता कि कोई मेरी नजर मैली हो जाए, ये कैसे मुमकिन। अब ना इस्लाम की तारीफ हमने ये की है कि खबरदार कोई हमारे करीब ना आए, हम किसी को बात नहीं करने देते कि हम मुसलमान हैं, हम बात नहीं करने देते। पता क्या बात है, एक मेरी ये तकरीर होती है मिंबर पे और एक मेरा अमल होता है जब मैं सफर करता हूं, जब मैं गाड़ी में बैठता हूं, जब मैं दोस्तों से मिलता हूं, जब इन दोनों बातों में तजाद आता है ना, तजाद, तो लोग तकरीर को जज्बात नहीं कहते, एक फन बन जाती है तकरीर। आपको पता है ना वाइजीन नाथ खां कहते हैं मैंने महफल लूट ली, फिर लोग शुमार करते हैं कितने लोगों ने सुबहान अल्लाह कही, फिर लोग शुमार करते हैं कि आज 5 बंदे रोए भी थे जब मैं तकरीर कर रहा था। तो फिर ये फन है, ये जज्बात का इजहार, समझ ले बात को कि अमल जब आप नहीं ना करते अमल, तो आप खुद बड़े बेचैन रहते हैं कि यार ये मैं क्या कर रहा हूं, ये कौन सा गोरख धंधा है कि मेरा अमल सिफर होता जा रहा है। हमारे एक उस्ताद थे तो वो फरमाया करते थे कि अगर पढ़े लिखे आदमी को तुम बेअमल देखो तो उससे दूर हट जाया करो वरना तुम्हें भी बेअमल कर देगा। मैंने उनसे अर्ज की, मैंने कहा हुजूर ये क्या है, तो फरमाने लगे अपने हजरत साहब से पूछना वजाहत करेंगे। मैंने हजरत साहब से कहा जी अजीब बात कर दी है, इल्म वाले बंदे के पास बैठ के तो इल्म आता है, तो वो फरमा रहे थे कि इल्म वाले बंदे के पास अगर वो बेअमल हो तो बिल्कुल ना बैठना,
तो हजरत साहब फरमाने लगा उन्होंने सही कहा है। अब बात बहुत बड़ी है, पता नहीं आपके समझ में आती है नहीं आती, बहरहाल कर देता हूं। पढ़ा लिखा बंदा अगर बेअमल हो तो उसके पास है। तो मैंने कहा हुजूर क्यों? फरमाने लगे इसलिए कि वो अपनी बेअमली पर भी दलाइल देगा, वो बेअमली पर भी दलीलें कायम करेगा कि ये वजह है तो इसलिए मैं ऐसे कर रहा हूं। तो चूंकि वो बेअमल है और है पढ़ा लिखा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम ना पल भर में बदल जाते थे। और अल्लाह ताला भी ना बड़े मौके देता है हमें, बड़े मौके। हुजूर ने फरमाया जिसने ईमान और एहतसाब की नियत से रोजे रखे वो नई जिंदगी का आगाज करे, इसलिए कि अल्लाह ने उसके पिछले सारे गुनाह माफ फरमा दिए। मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो शख्स बीमार हो गया, मरीज हो गया, और निसाई शरीफ में फरमाया कि 3 दिन तक बिस्तर पे रहा और उसने शिकवा न किया अल्लाह का, और जब वो शिफा याब होकर बिस्तर से उठा है ना, तब अल्लाह ने उसके पिछले सारे गुनाह माफ फरमा दिए। और फरमाया जो हज करने गया, हज करके वापस आया, अल्लाह के अभी फरमाते हैं यूं समझे कि मैं आज ही मां के पेट से पैदा हुआ। बड़े मौके अल्लाह ने दिए, बड़े मौके, बड़े सारे मौके अता फरमाए कि मैं तेरे पिछले गुनाह माफ कर दूंगा। तू भी तो नई जिंदगी का आगाज करना, तू भी तो शुरू करना नए सिरे से, तू भी तो बदल के आना, तू भी तो अपने अंदर तब्दीली पैदा करना। सालों बीत गए हमें, सालों बीत गए, तकरीर करते, तकरीर सुनते, कुरान सुनते, पूरा पूरा कुरान सुनते, तर्जमा और तफसीर लोगों ने पढ़ पढ़ के, बड़ा बड़ा जगहों पे लोग दलाइल देते, बात करते। कब वो वक्त आएगा जब हम अमल करेंगे? थोड़ा थोड़ा मुझे सफर करना पड़ता है, दुनिया में घूमता रहता हूं, तो कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो कभी कभी अनोखी हो जाती हैं। मैं एक जगह पे था तो वहां 4, 5, 6 उम्रे के टिकट थे महफिल में। तो हमारे आपको पता है ना, वो जो दलीलों वाले लोग हैं उन बेचारों को भी कोई दलील नहीं मिलती। तो एक साहब मुझे कहने लगा जी उम्रे का टिकट देना जायज़ है कुरानदाजी करके? मैंने कहा यार चलो जायज़ ही रहने दो, तेरी मेहरबानी। क्या अब इस पर भी इतराज़ आ गया है? मैंने कहा 100% जायज़ है, कोई इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन कुरानदाजी तो शुरू हो गई जो हदीस में नहीं आई, उम्रे के टिकट वाली है जायज, पर नबी पाक ने जिस कुरानदाजी का कहा था वो कब होगी? हुजूर ने फरमाया तुम्हें पहली सफ के सवाब का पता चल जाए तुम कुरान दाजी करो। वो किस दिन करनी है, किस मस्जिद में होती है? हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद फरमाते हैं तुम्हें पता चले अजान का सवाब कितना, तुम कुरान दाजी करो। कब करनी है, कौन पढ़ेगा अजान, कौन ये आगे बढ़ के काम करेगा? भाई जो कुरान अंदाजी हदीस में है वो कब होगी? ये तो कुरान दाजी शुरू हो गई और हो रही है। अब तो लोग जहेज देने लगे हैं कुरानदाजी करके, ये माहौल बन गया। दीन अमल करने के लिए आया है, जो हुक्म मेरे नबी पाक के गुलामों को मिला उन्होंने अमल करके दिखाया, उन्होंने अमल करके दिखाया। वो अमल के मैदान के लोग थे। हजरत अबू बकर सिद्दीक से ज्यादा रिवायात मरवी नहीं है, अगर ढूंढने निकलोगे तो ज्यादा कौल नहीं मिलेंगे उनके। हजरत उमर फारूक के ज्यादा अकवाल, ज्यादा इरशादात आपको नहीं मिलेंगे। हजरत सैयदना उस्मान गनी की ज्यादा बातें आपको नहीं मिलेंगी। उनका अमल मिलेगा, उनका किरदार मिलेगा, उनका लबो लहजा मिलेगा, जिंदगी गुजारने में क्या तरीका इख्तियार किया वो आपको मिलेगा। अब तो वो लोग रुखसत हो गए जिनके अमल से लोग जिंदगी पकड़ते थे, अमल से, किरदार से। तो अमल का रास्ता कब इख्तियार करेंगे, आगे कब बढ़ेंगे? मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के गुलाम अमल करते थे, और जब अमल करते थे फिर उसका रिजल्ट आता था। याद रखना, रिजल्ट नियतों का आता है, इरादों का आता है, अमल का आता है, गुफ्तगू का रिजल्ट। आप बड़ा अच्छा सबक सुना लें तो पेपर ना दें तो पास होंगे कि फेल? आप तो कह रहे थे वो मुझे सारा ही आता था। तो अमल आप करते हैं तो अमल पर नतीजा होता है, अमल पर, अमल पर। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक रहमतुल्ला अलैह के जो वालिद थे ना, उनका नाम मुबारक था। वो एक बाग में रहा करते थे, बाग की देखभाल करते थे, बड़े साफ सुथरे, बड़ी उनकी तबीयत में निखार था। आज मसला हमारे मुल्क का यह है कि हमारे मुल्क में सिर्फ सियासतदान ही जो है वो गलत काम नहीं करता, या बहुत बड़ी इंडस्ट्री हो तो वहां खराबी नहीं होती,
बल्कि रेड़ी वाले का भी अगर हाथ पड़ जाए ना तो छोड़ता वो भी कोई नहीं, इल्ला माशाल्लाह। वो भी जो अच्छे अच्छे आम होते हैं वो फ्रेंड पे लगाए होते हैं, उसने दिखाने के लिए और होते हैं और देने के लिए और होते हैं, और वो कहता है कि ये भी तो मैंने बेचने हैं ना, तो भाई अगर ये भी बेचने थे तो इकट्ठे लगाने चाहिए थे। लेकिन मियार है ना हमारा, अमल का रास्ता मसदूद। हजरत मुबारक जो थे वो माली के तौर पर गरीब आदमी थे तो काम काज करते थे। तो एक दिन बाग का मालिक आ गया, उसने आके आपसे कहा कि किन्नों का बाग था, उसने कहा कि लाओ एक किन्नो, ला के दिया तो खट्टा था। उसने कहा ये नहीं ठीक, दूसरे दरख्त से लाओ। दूसरे से लाए तो वो भी खट्टा था, तीसरे से लाए वो भी खट्टा था। कहने लगा बेटे कितने साल हो गए तुम्हें, तो फरमाने लगे 10-12 साल। तो कहने लगे तुम्हें अभी भी नहीं पता किस जगह का किन्नो मीठा है, सारे कड़वे लाए हो। तो आप फरमाने लगे आपने मुझे देखभाल के लिए रखा हुआ है, किन्नो चखने के लिए नहीं रखा, मुझसे कसम उठा लें कभी मैंने चखा भी हो तो, इसलिए कि मेरे जिम्मे और काम। बाग का मालिक कितना खुश हुआ कि उसने आजाद भी कर दिया, अपनी बेटी का निकाह भी कर दिया, और वो बाग भी आपको तोहफे में ही दे दिया। इनके घर हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक पैदा हुए। इनके वालिद गिरामी कहते हैं कि एक दिन फिर ऐसा हुआ कि मैंने ना बाग बड़ा सजाया, सवारा, मेहनत करी, बादशाह आ गया। तो बादशाहों को भी कुछ चीजें पसंद आ जाती है ना, और हमारे मुल्क में तो ढेर सारे लोग बादशाह हैं, ढेर सारे लोग बादशाह हैं। अगर किसी तगड़े बंदे को किसी गरीब की झोंपड़ी पसंद आ गई फिर उसे देनी ही पड़ेगी। बल्कि ऐसी ऐसी खबरें सुनने को मिलती हैं कि चौधरी साहब ने आके कहा है कि मुफ्त देनी है कि पैसे लेकर देनी है, ये यहां तक खबरें। तो बादशाह आ गया, उसने देखा बड़ा सजा संवरा बाग है। उसने हजरत मुबारक से कहा कि मुझे ना जूस बना के पिलाओ किन्नों का। तो हजरत ने उसे ना जूस दिया, उसने पिया तो बड़ा मजा आया, कहने लगा एक गिलास और नहीं देते। तो हजरत और बनाने लगे तो उसके दिल में ना उससे पहले ख्याल आ गया कि बाग बड़ा शानदार है और फल भी बड़ा मजेदार है, तो कब्जा ना कर लूं, अपना ही ना हो जाए, ये इसको देते हैं थोड़े बहुत पैसे, ये निकल जाएगा, ना भी निकला तो डांट देंगे। इतनी देर में ना हजरत मुबारक रहमतुल्लाह ताला ले एक गिलास शरबत का और बना के ले आए, बादशाह को दिया ना। तो अब जो गिलास आया तो कड़वा था, कुसैला था, खट्टा था, तो बादशाह के गले को पड़ा। तो कहने लगा ये तुमने क्या किया, पहले तो बड़ा मीठा था, बाग वही है तो जायका कैसे बदल गया। तो आप फरमाने लगे वो बादशाह की नीयत बदली है ना, बादशाह की नीयत बदली है तो इसका भी जायका बदल गया है। तो नीयत ना आपकी बदलती। तो और ये हुजूर का फरमान है, फरमाया अल्लाह के कुछ बंदे ऐसे होते हैं जो अल्लाह के दिए हुए नूर से देखते। कहा आपकी नीयत बदल गई तो इसका जायका बदल गया। अब बादशाह ने दिल में कहा नहीं यार, बंदा कह तो ठीक ही रहा है, ये तो इसकी मेहनत से अल्लाह ने फल दिया है, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए। तो हजरत दौड़ के गए तो दूसरा जूस का गिलास बना के लाए, अब दिया तो मीठा था। कहने लगा अब क्या हुआ, फरमाने लगे आपकी नीयत ठीक हो गई है तो रब ने जायका भी ठीक कर दिया है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह तो तेरे गुमान के करीब रहता है, तेरे गुमान के। ये मैं बच्चों को ना थोड़े दिन पहले मैं उन्हें कह रहा था, दीन में आगे बढ़ने के लिए कोई सियासत ना करना, कोई चक्कर ना चलाना। मैंने चक्कर चलाने वाले लोग हमेशा पीछे रह जाने वाले देखे। थोड़ा कर लेना पर उतना करना जितना मुखलिस होके हो सके। कोई चक्कर चलाना, किसी खाते में पड़ना, इससे बचना, ना पीछे रह जाओ। मैंने बड़े बड़े तेज लोगों को जिंदगी में जीरो देखा है, और बड़े बड़े सादे लोग जिनको 50,000 रुपया गिनना पड़ जाए तो थक जाए, लेकिन अल्लाह ने उन्हें दिया है तो बगैर हिसाब किताब ही अता फरमाया है। तो हम ना नीयतों के बलबोते पर अमल करें, खाली बातें ना करें। आपका जो अमल होगा वो आसानी कर दे। हजरत हबीब अजमी बड़े मालदार थे। दुनिया में ढेर सारा फसाद मालदारों की वजह से होता है। ये जो शादियां महंगी हुई हैं ना, ये अभी थोड़ा अरसा पहले की बात है कि शादी मैरिज हॉल में करने का किसी देहाती को कहते थे तो वो कहता था कि मैंने नहीं मैरिज हॉल में करनी, ती करो थोड़ी दी। अब क्या हुआ है, कोई मना करता है? बल्कि जो बड़े दूर दराज देहात है उनमें भी मैरिज हॉल बन गए। ये अमीर कुछ कबाहतें ऐसी पैदा करते हैं कि गरीबों के लिए भी मुश्किल हो जाती है। ये कुछ ऐसे मामलात लाते हैं मैदान में कि फिर आम लोगों के लिए उसमें मुश्किलात होती हैं, क्योंकि वो रिवाज बन जाता है मुआशरे का।
पैसे वाला आदमी उस रिवाज को लाता है मैदान, उससे खराबी होती है। और फिर मेरे गरीब का ये हाल है कि अमीर को रस्म छोड़ दे तो छोड़ दे, गरीब को कर्जा उठाना पड़े छोड़नी कोई शह नहीं उसने, जो मर्जी हो जाए इसने कोई चीज पीछे नहीं होने देनी। हजरत हबीब अजमी बड़े मालदार थे तो वो कारोबार कर, ये मालदार लोग जो होते हैं ना ये तो कहते हैं पैसे को पैसा है ना, कितना मशहूर है जुमला पैसे को पैसा। तो ये फिर मार्केट में पैसा फेंकते हैं तो ये पैसा खींचने के लिए पैसा फेंकते हैं, फिर एक दूसरे को कहते हैं तेरी वजह से महंगाई हुई है, तेरी वजह से महंगाई हुई। हालांकि महंगाई किसी की वजह से भी हो, होती किसके लिए? गरीब के लिए। मतलब पेट्रोल महंगा हुआ तो किराया बढ़ गया बस का, लेकिन पेट्रोल सस्ता हुआ तो कभी किराया भी सस्ता हुआ है? उसने उधर ही रहना है। तो महंगाई किस बेचारे के लिए हुई? गरीब के लिए, जिसने घर जाना है ना, इसने घर जाना है। अभी हमारे एक बच्चे ने जाना था तो सफर लंबा था, तो कह रहा था 1000 रुपया मेरे पास है पर किराया 1500 लगता है। अभी भी लोग हिसाब करते हैं और फिर सोचते हैं कि रस्ते में शह कोई नहीं खानी, इसलिए कि फिर किराया कहाँ से दूंगा, मैनेज करके रखते हैं। ये खिदमत होती है ना उलमा की, हुफाज की, तो मुझे पता है मैं इस कबीले का आदमी हूँ, मुझे पता है कि ये कैसे हिसाब करके रखते हैं कि अभी इतने आए हैं तो इसमें से, यहाँ जिसके पास हैं ही बड़े लिमिटेड से तो बेचारा पहले से सोच के बैठा होता है, मुझे पता है। जिनके पास फिर बेहिसाब होता है वो फिर मार्केट में फेंकते हैं तो खींचते हैं, जुल्म करते हैं। हजरत हबीब अजमी कहते हैं जब माल दिया अल्लाह ने तो मैंने सूद का काम शुरू कर दिया। अब सूद वालों के पास भी बड़ी दलीलें हैं, वह इंश्योरेंस वालों ने भी फतवे रखे हुए हैं, वो आके फतवा दिखाते हैं। वो कहते हैं जनाब फतवा, तो मैंने कहा कि फतवा मार्केट में मेरी तरह के मौलवी या मियाँ अब कैसी बात करते हो, फतवा तो मिल ही जाता है, लेकिन नबी करीम अलैहिस्सलाम का वो फरमान जेहन में रखना कि हुजूर ने फरमाया एक हलाल है तो एक हराम है, एक में शक है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं तुमने शक वाली चीज़ से भी बचना है, इसमें मशकूक हो गया ना कि पता नहीं। अब देखे ना उलमा का यहाँ इख्तलाफ है, जो जायज़ कहते हैं काबिल एहतराम है, लेकिन जो नाजायज़ कहते हैं उनके भी तकवे में कोई शक, तो शक आ गया ना इस बात में। तो हुजूर ने फरमाया तुम शक वाली चीज से भी बचो। हजरत हबीब अजमी कहते हैं मैं सूद का धंधा करता था, बड़ा सूद लाता था, बड़ा सूद, और ये सूद जिस पे चढ़ जाता है उस पे उतरता नहीं। पाकिस्तान का भी बुनियादी मसला ये है कि सूद इतनी बड़ी नहुसत है कि ये अल्लाह रसूल से जंग है, क्योंकि बहुत ज्यादा सूद हम देते हैं। इसलिए मैं तो, आपको पता है जो कोई बुरा काम करे उसको बुरा कहना चाहिए, हुकूमती लेवल पर तनकीद इसलिए अच्छी होती है कि लोगों तक जब पहुंचती है तो फायदा देती है, लेकिन जो बंदा अच्छा काम करे उसकी अच्छाई को भी बयान। हजरत हबीब अजमी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाने लगे कि सूद का कारोबार मैंने शुरू कर दिया और बड़ा वसी था मेरा काम सूद का, मैं सूद लेता था, सूद पे गुजारा होता था। मेरी बीवी मुझे समझाती थी कि ये सूद है, ये हराम है, ये गलत है, से बचो। कहते हैं वो कई दफा मुझे कहती तो मैं डांट देता। एक दिन ना मैं सूद के पैसे लेके ना आ रहा घर, उसका मैंने गोश्त खरीदा, बीवी को दिया खाना पकाने के लिए, तो उसने हंडिया चूल्हे पे रखी। कहते उसने जरा उसके अंदर चमचा जो चलाया हंडिया में, तो वो लाया मैं गोश्त था पर सारे का सारा खून बन गया, खून बन गया सारे का सारा। अल्लाह अकबर। कहते हो मेरी बीवी चीखे मारने लगी और ला के मेरे आगे रखा, कहने लगे ये तेरे सूद के पैसे खून बन गए, आ तुझे भी पिलाऊं और तेरे बच्चों को भी। वो कहते हैं ना कुछ लोग के घर के कोने से चीखने की आवाज आती है तो सारे पीर बुलाए या फर्क कोई नहीं पड़ता। तो मैं कहता हूं फिर गौर कर लो, शायद उस कोने में किसी यतीम के पैसे लग गए हों, किसी बेवा की आहें हों। अगर इस रकम की कोई घर बन जाए ना तो फिर सारी दुनिया के पीर जमा करो तो चीखने की आवाजें बंद नहीं हुआ करती। हजरत हबीब अजमी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाने लगे कि वो जब बन गया ना खून, तो अब मेरे अंदर ना चोट लगी कि यार अगर दुनिया में अल्लाह ताला मुझे नजारे दिखा रहा है तो आखिरत में मेरा क्या बने। कहते मैं दर्द के साथ बाहर निकला। बच्चे गली में खेल रहे थे, जब उनके करीब से गुजरने लगा ना, तो हम तो कहते हैं ना लोग हसद में बात करते हैं, लेकिन ऐसी बात नहीं है। कुछ शरीर लोग होते हैं जो हसद में बात करते हैं, पर देखना चाहिए कि लोग हमारे बारे में क्या कहते हैं। अंतुम शुहदा अल्लाह फिल अर्द, हुजूर ने फरमाया तुम जमीन पर अल्लाह के गवाह हो, मोमिन जो तुम्हारे बारे में कहे कान लगा के सुनो।
लोग तुम्हें क्या कहते हैं, किन लफ्जों से याद करते हैं, जिन लफ्जों से लोग दुनिया में याद करते हैं मरने के बाद भी उन्हीं लफ्जों से याद करेंगे, उन्हीं लफ्जों से। कोई तुम्हारे लिए हाथ उठा के दुआ नहीं करेगा। हाँ, अगर तुमने खैर की होगी तो फिर लोग गलियों से निकल निकल के आएंगे, फिर लोग रोएंगे कि बंदा बड़ा था। तो अभी भी अजमी कहते मैं बाहर निकला तो बच्चे खेल रहे थे, तो एक बच्चा उनमें से कहने लगा पीछे हट जाओ, पीछे हट जाओ, बड़ा जालिम है, बहुत बड़ा सूद खोर है, छोटा बच्चा, ऐसा ना हो कि इसके पैरों से मिट्टी उड़े और हमारे कपड़ों पे पड़ जाए तो हमें भी नौसत मिले, छोड़ो सूदिया। कहते मेरे दिल पे और चोट लगी, मैंने कहा या अल्लाह तेरी छोटी छोटी मखलूक भी मुझसे नफरत करती, ये बच्चे तक कहते हैं कि मैं इस तरह का हूं। बच्चे फरमाने लगे, मैं वहां से सीधा हजरत हसन बसरी के पास गया, मैंने कहा हुजूर मुझे तौबा करा दे। ये पता है अल्लाह वालों के पास लोग क्यों जाके तौबा करते थे, मुरीद होते थे, इसलिए कि तौबा पे कायम रहना बड़ा मुश्किल होता है। कोई ऐसा बंदा होना चाहिए जो हमें तौबा पे कायम रखे, जो रोज हमें नसीहत करे। देखे ना, हमारे सीनियर होते हैं हर फील्ड में, अगर कहीं अमूलत जाते हैं तो अपने सीनियर से बात करते हैं। तकवे के परहेजगारी के रस्ते में भी हमारा को सीनियर होना चाहिए ताकि वो हमें बताए कि परहेज कहां करनी है, दवाई कैसे खानी है और आगे कैसे बढ़ना है। फरमाने लगे मैं हजरत हसन बसरी के पास गया, तौबा की, माफी मांगी, गिड़गिड़ाया, बड़ा रोया, तो ख्वाजा हसन बसरी ने मुझे तौबा कराई। मैंने पक्का इरादा किया कि मर जाऊंगा पर हराम का पैसा नहीं खाऊंगा, मर जाऊंगा हराम का लुकमा नहीं खाऊंगा। वैसे भी हम ज्यादा खा नहीं सकते, ये वारसों का माल होता है, हमारा थोड़ी होता है। हम किसी के माल के मुहाफिज बने रहते हैं और खाएगा कोई और हिसाब देगा। और जहां तक बच्चों का मामला है ना, बच्चे अच्छे हो ना तो पैसे बानी जाते हैं, और बच्चे नलायक निकल आए तो जो हों वो भी उजड़ जाते हैं। तो इसलिए मेहनत तरबियत पर होनी चाहिए, ना कि बैंक बैलेंस पर होनी चाहिए। हजरत हबीब अजमी कहते हैं वापस आया सच्ची तौबा करके, एक लुकमा हराम नहीं कभी लूंगा। अभी वो बच्चे वहीं खेल रहे थे जिनके पास से मैं गुजर के गया था, कहते हैं वापस आया तो वहीं खड़े थे। उन्हीं बच्चों में से वही बच्चा दोबारा बोला, कहने लगा पीछे हट जाओ, पीछे हट जाओ, अल्लाह का वली आ रहा है, कहीं ऐसा ना हो कि हमारे पैरों से गर्द उड़े, इसके कपड़ों पे पड़े और हम बेअदब लिख दिए जाएं। कहते हैं मैंने चलते चलते चीख मारी कि ऐ अल्लाह, अभी तो मैं आज बदला हूं, आज मैं बदला हूं तो तूने मेरे हक में सारी गवाहियां भी बदल दी, तूने सारा निजाम बदल के रख दिया है। तब्दीली अपने अंदर लाएं, रूह के अंदर लाएं, मिजाज के अंदर लाएं। ये शबे कदर की रात है, तौबा और इस्तिगफार करें, लेकिन बदलने के इरादे से, छोड़ने के इरादे से। आला हजरत फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह जब जिलहज की आखिरी रात होती तो फरमाते सुबह साल बदल रहा है तो हमें भी बदल जाना चाहिए। लोग पूछते हुजूर क्या बदलें, फरमाया जो एक सिपारा पढ़ता था दो कर दे, और फरमाया जो अपने आप को खुश करने के लिए बातें करता था वो बातें कम कर दे। आज ना कुछ बदलने का प्रोग्राम बनाए, अपने रब करीम के साथ दिल ही दिल में वादे करें कि कुछ आदतें हम छोड़ेंगे। ये गलत बात है कि आदतें छूटा नहीं करती, हुजूर आदतें ही तो बदलने आए हैं दुनिया में, आदतें बदल जाया करती। अपने आप को बदलें और अपने अंदर तब्दीली पैदा करें, फिर खुदा के रिजल्ट का इंतजार करें, फिर देखें अल्लाह किस तरह के फैसले फरमाता है। आप इरादा करें, आप प्रोग्राम बनाएं, आप जहन अपना बनाएं कि मैंने ना अब कुछ बदल जाना है, अब मैंने अंदर कुछ अपने तब्दीली पैदा करनी है, निकल आए। दो तीन गुजारिशात जाते जाते आपसे अर्ज करूं, एक तो जिंदगी में कुछ काम ऐसे करें कि जिन कामों का मुझे पता हो या मेरे रब को पता हो, किसी इंसान को खबर ना हो। दूसरी बात ये याद रखें कि दीन का कोई काम भी जिंदगी में करें ना तो अपने ऊपर मुशक्कत करें कि वो काम मैंने रियाकारी के तौर पे नहीं करना, वो दिखलावे के तौर पे नहीं करना। दीनी मामलात के अंदर, दीनी कामों के अंदर, यानी पहले आप अपने आप को मुतमईन करें कि वाकई आप फी सबीलिल्लाह वो काम कर रहे हैं। अब ये जो रस्म है ना बेतहाशा, कुछ चीजें बोझ बनने लग गई हैं, बोझ
तबीयत महसूस करती है कि ये क्या हो रहा है, मतलब हम यहां भी हम वो काम करेंगे सीख के सुन के तैयार करके, बाहर आए थोड़ा। हजरत अबू मुरताइश एक दरवेश गुजरे, वो कहते हैं मेरी हज की तैयारी थी, मैं घर में बैठा था, बिल्कुल तैयार था, कल परसों जाना था, तो मेरी अम्मा ने पानी मांगा, बेटा पानी देना, रिसाला है कुशैरिया में इसको लिखा है। कहते हैं अम्मा जी ने कहा पानी लाओ, तो मैंने ना छोटे भाई से कहा अम्मा जी को पानी देना, अम्मा जी ने मुझसे पानी मांगा है। जो पीर साहब होते हैं उनको भी अम्मा की खिदमत करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए? वो जो इंडस्ट्री का मालिक है 2 करोड़ रुपया, वो नर्स रख दे अम्मा को कि खुद अम्मा को रोटी खिलाए? वो कहता मैं कर तो रहा हूं, मैं ही तो तनख्वाह देता हूं बीबी जो रखी हुई है, किसको खिदमत करनी चाहिए? डॉक्टर साहब को, इंजीनियर साहब को? नबी वक्त भी हो ना, नबी वक्त भी और वली वक्त भी, तो माँ उसके लिए भी काबिल तजीम होती। आप बात को समझे, नबी करीम अलैहि सलाम तो अपनी रजाई माँ आती थी तो हुजूर उठ के खड़े हो जाते थे। हुजूर ने कहा ये ताजीम का मौका है। हजरत अबू मुरतइश कहते अम्मा ने पानी मांगा, कल मैंने आज पे जाना था, छोटे भाई से कहा अम्मा को पानी देना, चूंकि मैं तो पीर साहब हूं, मैं तो अल्लामा साहब हूं, 25-30 आदमी अभी गली में खड़े हैं मुझे मिलने वाले, बहुत पुत्र तू पानी ला दे, पानी की बात ही है ना। कहते फौरन मेरे दिल में ख्याल आया कि सैकड़ों मील का सफर हज का पैदल करना है, उसके लिए तेरा नफ्स तैयार है, और यहां से उठ के वहां मटके से पानी डालने जाने अम्मा के लिए, उसके लिए जेन तैयार नहीं। फरमाते हैं फिर मेरे अंदर से आवाज आई कि ये तू हज करने जा रहा है ना, इसमें लोग तुझे हाजी कहेंगे और वापसी पे तेरे गले में फूलों का हार डालेंगे, लेकिन अम्मा को पानी पिलाने पर तो कोई बंदा इनाम नहीं देगा, कोई शोर नहीं होगा। तो फरमाते मैं समझ गया कि अभी मैं हज के लिए नफसियाती तौर पर तो तैयार हूं पर दिली तौर पर तैयार नहीं हूं। कहते मैंने हज का इरादा छोड़ दिया। मेरी अम्मा कहने लगी बेटे जाता क्यों नहीं? मैंने कहा अम्मा पहले तेरे तक पहुंच लो, फिर बैतुल्ला शरीफ तक भी पहुंच जाऊं। तो दीनी काम जिंदगी में कोई भी करे ना, मुखलिस होके करें, निकल आए तसन्नो से, बस करें यार, मतलब सबके सामने अदाकारी तो अल्लाह रसूल के सामने भी अदाकारी छोड़ दे यार। मतलब वैसे भी मैं कहता हूं अदाकारी करते बंदा थक जाता है, अदाकारी करते करते ना बंदा वो लंबी नहीं चलती। तो आप नॉर्मल जिंदगी में अल्लाह रसूल के साथ रहेंगे तो वो आपके लिए बेहतरी होगी, आसानी होगी आपके लिए। मैं शबे बारात की महफल के बड़े पोस्टर नहीं बनवाता, शबे कदर के भी नहीं बनवाता, अगर कभी बनते हैं तो दोस्त कोई बना के लगा देता है, बड़ा मुख्तसर सा पैगाम, वो भी शायद आज, क्यों भला। मैं दोस्तों को हमेशा कहता हूं कि जिसको तन्हाई में शबे कदर में मजा आता है ना अल्लाह अल्लाह करने का, वो तन्हाई में करे, लेकिन ज्यादातर लोग कर नहीं पाते, इसलिए हम महफिल को सजाते हैं। इसमें कोई ऐसा मकसद नहीं, कोई ऐसा मामला नहीं, खुदा रा कुछ थोड़ा सा इखलास लिल्लाहियत पैदा करें तबीयत में, और कभी भी दीन के मामले में किसी जगह भी कोई ऐसा काम ना करें जिसमें रुकावट हो, आजमाइश हो। अभी की बात बताता हूँ, मैंने हमारे जो तरावी के हाफिज साहब हैं उनकी खिदमत की, अभी हमने, मुझे एक संगी कहने लगे आपने बताया नहीं क्या दिया है, मैंने कहा मेरे ख्याल में बताने के लायक होते तो शायद बताता, अब आप किसी को 2-4 हज़ार दे के उसका ऐलान करेंगे, तो ये कुछ चीज़ें हैं नहीं ऐलान करने वाली। फिर ये कि वो मैं देखता रहता हूँ ना जी, तस्वीरें पहुँचती रहती हैं कि जो 500 दे रहा है वो भी फ़ोटो खिंचवा रहा है, जो सूट दे रहा है वो भी फ़ोटो खिंचवा रहा है। तो जो एक जगह पे मैं खाने के लिए बैठा था टेबल पे, तो उन्होंने पहले ना बर्तन उठा के तो चावलों की फ़ोटो खींची, फिर कौरमे की खींची, फिर सारी चीज़ों की। तो मैंने कहा कि यार पहले हमें पूछ लो हमने क्या क्या खाना है, जो खाएंगे उसकी फ़ोटो खींच लेना, अब तुम हमारी फ़ोटो के साथ कौरमा फिट करोगे तो लोग तो कहेंगे ना मौलाना खा के गए। तो मैंने पता नहीं खाना है नहीं खाना। तो आप डरे अल्लाह ताला से, हर बात में थोड़ी ये मतलब तसन्नो आएगी, हर बात के अंदर थोड़ा ये मामला रहेगा। तो तीसरी गुजारिश जो बड़ी ज़रूरी और बड़ी अहम है, दुनिया में जो चीज़ इस वक्त सबसे ज़्यादा परेशानी का शिकार है वो दीनी अकदार हैं। हर शोबे में तेज़ी से काम हो रहा है, तेज़ी से, और दीनी अकदार को लोग पीछे करते जा रहे हैं। कई बहाने हैं लोगों के पास, कहते हैं मौलवी लड़ते बड़ा है तो हम किधर जाएं,
तो मैं कहता हूँ कौन सा मौलवी कहता है शराब पियो? कहे कभी किसी मौलवी ने, वो कोई भी हो, किसी ने कहा है कि रिश्तेदारों के ताल्लुकात खराब कर लो? किसी ने कभी कहा है कि डाके मारो? तो आप क्या बात करते हैं साहब, कौन सा मौलवी कह रहा है कि चोरियां करो? तो दीनी अकदार और चीज का नाम है, उसूल में इख्तलाफात हैं, वो अपनी जगह पे कायम है, वो रहेंगे, चले आ रहे हैं, लेकिन आप दीनी अकदार का ख्याल करें। अब नई बहस छिड़ गई है कि मस्जिद में सीमेंट की बोरी देने से बेहतर है किसी गरीब को आटे का थैला दे दो। असल बात ये गरीबों की आवाज बंद करना चाहते हैं। एक मस्जिद वह जगह है जहां से गरीबों की आवाज बुलंद होती है। सवेरे तजर्बा करना, सवेरे किसी मस्जिद में इफ्तारी के वक्त पहुंचना, लाइनों में लग के लोग इफ्तारी कर रहे होंगे और सैकड़ों लोग रोटी खा रहे होंगे और उनमें अमीर कोई भी नहीं होगा, सारे माड़े लोग होंगे। तो मस्जिद ही तो है, जब बनती है तो गरीब की बात होती है, गरीब को रोटी मिलती है। ये मदारस के अंदर सेठों के बच्चे पढ़ने आते हैं, तो ये किफालत खाना नहीं समझते आप? आप तो लोगों को भिखारी बना रहे हैं, भिखारी। मुझे पता है कि बहुत बड़े हॉस्पिटल में जो सदकात और जकात के नाम पे बना है, वहां भी अगर आपने इलाज कराना है तो आपको पहले रुसवा होना पड़ता है। नाराज ना होना, मैं बता रहा हूं, रुसवा होना पड़ता है, मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूं। वो कहते हैं जाओ जाके अपने इलाके से लिखवा के लाओ कि हमने जकात में से इलाज कराना है। लिखवाना पड़ता है कि नहीं लिखवाना पड़ता? यानी जो अस्पताल बना ही सदकात और जकात पे है, मैं किसी को टारगेट नहीं कर रहा, लेकिन वो कहते हैं जाओ चार आदमियों से लिखवा के लाओ, पहले आपने लिखवाना है, फिर आपने तस्दीक करानी है, फिर पापड़ बेलने। तो कितने लोगों के सामने पर्दा खुला के जकात के साथ आप ये करा रहे हैं। और उसूल क्या है? सदरु शरिया फरमाते हैं अगर तुम्हें पता है मेरे भाई को जकात लगती है तो बता ना जकात है, उसे क्या ये ईदी है, बच्चों के कपड़े ले लेना, उसे बता ना, पढ़िए बारे शरीयत, बता ना, उसे कह के ये मेरी तरफ से तोहफा है, उसे कह ही ना। इस्लाम इतनी पर्दादारी, ये जो हमारे मदारस है ना, मैं बड़ी जिम्मेदारी, ये मुझसे पहले एक दोस्त ने पूछा, फिर दो चार पांच लोगों ने पूछ ली ये बात, तो मैंने कहा कि नबी पाक को यतीमों गरीबों का बड़ा ख्याल था, पर हुजूर ने तो मदीने आके सबसे पहले मस्जिद ही बनाई है, हुजूर ने बाकी सारे काम बाद में किए। तो ये अब नया प्रोपेगेंडा है, दीनी अकदार में थोड़ा थोड़ा ना अपना हिस्सा डाले, किस तरह भला, किस तरह? जब बहुत सारे लोग दीन के मुखालिफ बात कर रहे हो तो आप एक आवाज सिर्फ बुलंद कर दें कि नहीं यार ऐसी कोई बात नहीं है, दीन कल भी काबिले अमल था, आज भी काबिले अमल है, कयामत तक काबिले अमल रहेगा। आप अपना हिसाब डालें, वो चंदे देने वो बाकी मामला बड़े बाद के हैं, लेकिन मैं समझता हूं सबसे ज्यादा जिस चीज की जरूरत है वो ये है कि हम दीन के नुमाइंदे बने। अब ना 50-50 लोग दीन मुखालिफ बात कर रहे होते हैं, पर एक भी उठ के कहता नहीं कि यार ये आप ठीक नहीं कह रहे, ये बात गलत है, ये दुरुस्त नहीं है। मैं आपसे गुजारिश करूंगा, वो आप किसी मैदान में भी हैं, किसी चौक में बैठे हैं, सोशल मीडिया पे बैठे हैं, कहीं भी बैठे हैं, आप अपने दीन के नुमाइंदे बने। इस तेजी के साथ लिबरल लोग दीन को बदनाम करते हैं, इस तेजी के साथ निजाम को चलाते हैं, इतनी खराबी पैदा करते हैं कि आने वाली नस्ल दीन बेजार होती जा रही, दीन बेजार। यानी बच्चे खौफ खाते हैं मस्जिद के, मदरसे के, मौलवी के नाम से खौफ खाते हैं। और खुदा के बंदो, जिस बंदे ने पाकिस्तान बनाया था ना, ख्वाब देखा था, वो बंदा उस दौर में पीएचडी था जब पीएचडी बंदे चिराग लेके नहीं मिलते थे। इकबाल ने उस जमाने में पीएचडी की जब पीएचडी पता नहीं शायद खाल खाल होती थी। वो डॉक्टर भी थे, वो शायर भी थे, फलसफी भी थे, अदीब भी थे, बहुत बड़े मंतकी थे इकबाल। और रदीफ काफिया, मुझे थोड़ी सी दिलचस्पी है शायरी से, पर मैं दंग रह जाता हूं जब इकबाल को पढ़ता हूं कि पता नहीं लफ्ज इस बंदे के सामने हाथ जोड़ के खड़े रहते थे हमें इस्तेमाल कर, लेकिन उस बंदे ने अल्लामा कहलाना पसंद किया। उसे कोई अल्लामा कहता था तो इकबाल राजी होते थे, फरमाते थे जब कोई मुझे अल्लामा कहता है तो मुझे यूं लगता है कि मैं मुस्तफा के दीन से जुड़ा हूं। वो पसंद करते थे ये बात कहना, पसंद किया उस शख्स ने ये, आप समझे, सुरमा था मेरी आंख का खाके मदीना और नजफ, ये पसंद किया उस बंदे ने ये बात कहना, उसने पसंद किया अपने आप को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम कहना। आप समझे ना, जहां में कहीं भी अमां मिली, जो अमां मिली तो कहां मिली, कहने लगे मेरे जुर्मे खाना खराब को तेरे अफ़ुए बंदा नवाज। तो इसलिए दीन के आप मुआफिज बने, और मेरे से ज्यादा आपकी आवाज बुलंद होगी। जब एक स्टूडेंट पैंट शर्ट पहन के दीन की बात करेगा तो लोग कहेंगे नहीं रमक है,
उसको ये कह के बंद नहीं करेंगे, तू तो मौलवी है तेरी, तो मैं आज शबे कदर में आपसे गुजारिश करता हूँ, मैं मिन्नत करता हूँ, अपना बड़ी तबाही हो गई है, मेरी नस्ल के आने वाले बच्चे दीन बेजार हो गए, वो डरते हैं, शबे कदर की रातों में मस्जिदों में नहीं आते, शबे बरात की रातों में मस्जिदों में नहीं आते। एक तेजी से जाल फेंका गया है और काफिर उसमें कामयाब है। खुदारा वापस लौटो, अपने दीन के नुमाइंदे बनो। इकबाल कहा करते थे, मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, मैं इसी लिए मुसलमान, मैं इसी लिए नमाजी। कहने लगे, या रसूल अल्लाह, मैं मुसलमान भी इसलिए हूँ कि मैं दीन की बात करूँगा, और नमाज भी इसलिए पढ़ता हूँ कि तेरे दीन का झंडा बुलंद होगा। पर दीन नबी दा वांग यतीमा रोवे ते कुरलावे, ते आखे मैं कित्थों लब्बा उमर बहादर जेड़ा मैनू सीने लावे। बड़ी कसम पुरसी है, दीन के नुमाइंदे बनो, दीन की जिम्मेदारियों पर आप अपना किरदार अदा करो, ये बड़ा ज़रूरी है। थोड़ी मनसूबाबंदी दीन के लिए भी करो। अगर प्रोफेसरों में, डॉक्टरों में, इंजीनियर लोगों में, सियासतदानों में आपको अच्छे लोग मिल जाते हैं और आप दिलो जान से उन पर कुर्बान होने लगते हो, तो कोई दीनदार भी तलाश कर ही लो, इंशाल्लाह बड़े बड़े अच्छे लोग मिल जाएंगे और अल्लाह के फजल से मिल जाएंगे, अल्लाह के करम से मिल जाएंगे। और ये वो वाला खेत है जो अक्सर सरसब्जो शादाब ही रहता है, अक्सर सरसब्जो शादाब ही रहता है, अक्सर इसके अंदर खूबसूरती और फल फूल और पौधे लगे रहते हैं। जो मैंने कहा, मैं दुआ करता हूँ अल्लाह उसे कबूल फरमाए। जहाँ हम भूल गए, मेरी दुआ है अल्लाह हमसे दरगुजर फरमाए, खैर की बात की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। काफिर इसी पिच हो गया, फिर तस्वी मुसल्ला की करना, असा जाहिर रब मन आए, बातन दा अल्लाह की करना, असा जाहिर रब मन आए, बातन दा अल्लाह की करना।